वोल्वो कंपनी ने अपने ट्रक को एक छोटी सी बच्ची से चलवाया। जी हाँ दोस्तों, वोल्वो कंपनी ने सबसे पहले अपने ट्रक को रिमोट कंट्रोल बनाया और उसके बाद उस रिमोट को इस छोटी से बच्ची को दे दिया जिसकी उम्र महज 4 साल थी। अब इस बच्ची ने इस ट्रक को एक खिलौने वाले ट्रक की तरह चलाया, यहाँ तक कि इस बच्ची ने इस ट्रक को एक घर में दे मारा और उसके बाद इस ट्रक को उल्टा भी कर दिया। और उसके बाद जैसे ही ट्रक वापस सीधा हुआ, इस बच्ची ने इस ट्रक को वापस चलाया और ऐसे ही करते करते इस बच्ची ने बहुत सारे नुकसान किए। लेकिन ट्रक को इतने खतरनाक तरीके से चलाने के बाद भी ट्रक को ज्यादा नुकसान नहीं हुआ क्योंकि ये वोल्वो की ट्रक थी और वोल्वो ने जानबूझ के इस बच्ची को रिमोट दिया था क्योंकि वोल्वो ये दिखाना चाहती थी कि उनका ट्रक कितना ज्यादा मजबूत होता है।